कफ सिरप से हुई 9 बच्चों की मौत को लेकर राजनीति गर्मा गई है। इस दर्दनाक घटना के बाद कांग्रेस ने राज्य सरकार और बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। कांग्रेस नेताओं का कहना है कि सरकार की लापरवाही और स्वास्थ्य विभाग की ढीली कार्यप्रणाली के कारण यह बड़ा हादसा हुआ। कांग्रेस ने सवाल उठाया कि बिना क्वालिटी जांच के बाजार में सिरप कैसे पहुंचा और दोषियों पर अब तक कड़ी कार्रवाई क्यों नहीं हुई। पार्टी नेताओं ने इसे सरकार की विफलता बताते हुए बच्चों की मौत के लिए सीधे बीजेपी को जिम्मेदार ठहराया है। इधर प्रशासन ने मामले की जांच शुरू कर दी है और कहा जा रहा है कि दोषी कंपनियों और अधिकारियों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन विपक्ष का आरोप है कि जांच सिर्फ दिखावा है और असली गुनहगारों को बचाने की कोशिश हो रही है। वहीं कांग्रेस प्रवक्ता अभिनव बरोलिया ने उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल के पोस्ट को कफ सिरप पिलाकर विरोध दर्ज कराया। इस तरीके से मध्य प्रदेश की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं चरमराई हुई हैं। इंदौर में चूहों ने बच्चों को कुतर दिया था और उनकी मौतें हो गई थी। और अब जो नया मामला सामने आया है छिंदवाड़ा का, उसमें अभी तक 9 बच्चे मर चुके हैं। इनका जिम्मेदार कौन है? स्वास्थ्य मंत्री क्लीन चिट दे रहे हैं कि कफ सिरप के कारण नहीं हुई है, लेकिन कफ सिरप की बात सामने आ रही है तो बिना जांच के क्लीन चिट कैसे दे सकते हैं? ये बात हम जानना चाहते हैं और इनका जिम्मेदार कौन है।